आए हैं एक ऐसे लोकेशन पे जहाँ पर हमें पीसी बिल्ड करना है। यहाँ पर हमने असेंबल स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर आप देखिए, ये आप देख सकते हैं कई सारे पीसी है यहाँ पर, और जो पीसी कंप्लीट हो चुके हैं वो भी हमने यहाँ पर रख दिया है। ओवरनाइट सीजन स्टार्ट हो चुका है, ओवर टाइम का काम स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे हमने असेंबल स्टार्ट कर दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे भी माल पड़ा हुआ है। यहाँ पे सभी सीपीयू को अनबॉक्सिंग कर दिया है। यहाँ पे भी काम चालू है। फिलहाल आज का टास्क यही है।